मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, हुसैन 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 मेरा बादशाह हुसैन है। ये बात किस बना हुसैन है, दीन की बना हुसैन है, हुसैन मेरा बादशाह हुसैन मेरा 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 बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। यज़ीद मर गया हुसैन है, यज़ीद बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। हंसी तो के रहे वही नहीं, ये बात किस कदर गसी, ये कहेंगे मोइन नहीं। मेरा बना हुसैन है, बना हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। बादशाही का रंग हारेगा, फूल जीतेगा संग हारेगा। क्या खबर थी यजीदी जालिम को, एक बच्चे से जंग हारेगा। क्या खबर थी यजीदी जालिम को, एक बच्चे से जंग हारेगा, क्योंकि खुदाए पाक ने उसको अमान दे दी है। नबी के नाम पे जिसने भी जान दे दी है, खुदाए पाक ने उसको अमान दे दी है। नबी के नाम पे जिसने भी जान दे दी है,
न रोक पाएगा रिजवान उसको जन्नत से, अली के बेटे ने जिसको जुबान दे दी है। न रोक पाएगा रिजवान उसको जन्नत से, अली के बेटे ने जिसको जुबान दे दी है। और एक शेर आखिरी मिसरा, जरा पूरा मजमा हाथ उठाकर कहते हैं या हुसैन, और जरा बुलंद आवाज से कहें या हुसैन। अली यो फातिमा ज़हरा का बेटा मुस्कुराता है, अली यो फातिमा ज़हरा का बेटा मुस्कुराता है, मेरे रसूल की आंखों का तारा मुस्कुराता है। हुसैन इब्ने अली ने जो किया है दश्ते करबल में, कसम अल्लाह की अब भी वो सजदा मुस्कुराता है। हुसैन इब्ने अली ने जो किया है दश्ते करबल में, कसम अल्लाह की अब भी वो सजदा मुस्कुराता है। लगी लगी जो सर उतारने, लगी जो सर उतारने, कहा ये जुल्फ़िकार ने गजब का सूरमा हुसैन है, गजब का सूरमा हुसैन है। हक हुसैन, हक हुसैन, हक हुसैन, हक हुसैन, हक हुसैन, हक हुसैन। हुसैन मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन। बोलो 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 सबका बादशाह हुसैन है। हुसैनियत की सर पे बंद साहिबा हुसैन है, हुसैनियत की बंद सर पे साहिबा हुसैन है। अली मुर्तज़ा है चाँद के कशा हुसैन है, अली चाँद अली मुर्तज़ा है चाँद के कशा हुसैन है। किसे किसे बताए हम कहाँ कहाँ हुसैन है, किसे किसे बताए हम कहाँ कहाँ हुसैन है, किसे किसे बताए हम कहाँ कहाँ हुसैन है, किसे किसे बताए हम कहाँ कहाँ हुसैन है। जहाँ जहाँ भी देखिए, जहाँ जहाँ भी देखिए, जहाँ जहाँ भी देखिए, वहाँ वहाँ हुसैन है। हर जगह मेरा हुसैन है, हर जगह मेरा हुसैन है, हर जगह मेरा हुसैन है। हाँ मेरा हुसैन है, हर जगह मेरा हुसैन है, मेरा बादशाह, मेरा बादशाह हुसैन है। उधर जफा इधर वफा है करबला की रेत, उधर जफा उधर वफा है करबला की रेत पर, उधर मरज उधर दवा है करबला की रेत पर। इधर यज़ीद वक्त का गुलाम शिमर है खड़ा, इधर यज़ीद वक्त का गुलाम शिमर है खड़ा, इधर यज़ीद वक्त का गुलाम शिमर है खड़ा। इधर अली का लाडला, इधर अली का लाडला, इधर अली का लाडला है करबला की मेरा बादशाह हुसैन है। पूरा मजमा
बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, हुसैन है, हुसैन गए, हुसैन गए, हुसैन गए, हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। और सुनाऊं, और सुनाऊं? तो बैठ जाओ तो सुनाऊं, और ना बैठो तब तक ना सुनाऊं। बैठ जाओ, चलेगा? अली अली चलेगा? नहीं चलेगा है? आज नहीं होगा। तो बैठ जाओ, जब तक बैठोगे नहीं होगा नहीं। बैठ जाओ तो चलेगा। अरे भैया डंडा वाले डंडा ना दिखाओ, हम लोग बोल रहे हैं, उनसे बोलने से बैठ जाएंगे। कोई डंडा का इस्तेमाल नहीं करना है, कोई किसी को कुछ नहीं कहना है। जितने मेरे भाई हैं इंशाल्लाह बैठ जाएंगे और मोहब्बत से कहेंगे। ये कुछ पैसे मिले हैं हमें जो नजराने के तौर पर दिए, लेकिन नकली दिए। ये ऐसे भी लोग यहाँ पर हैं। ये देखो नकली नोट। ऐसा भी कर सकते हो आप लोग हैं? ऐसा सोचा नहीं था। छोड़ो उन बातों को और आओ मेरे साथ और कहो, मेरा बादशाह हुसैन है, हाथ लगा के, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, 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 मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। वफा का गुल खिला दिया है फातिमा के लाल ने, वफा का गुल खिला दिया, वफा का गुल खिला दिया है फातिमा के लाल लाल। वफा का गुल खिला दिया है फातिमा के लाल ने, जफा का सर उड़ा दिया है फातिमा के लाल ने, जफा का सर उड़ा दिया है फातिमा के लाल ने। है करबला में अहिल सोनो चमरे हर तरफ मगर, है करबला में अहिल सोनो चमरे हर तरफ मगर, अकेले कहर ढा दिया, अकेले कहर ढा दिया, अकेले कहर ढा दिया है फातिमा के लाल ने। मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। बात किसको करे हंसी, जो कहीं गए नबी, मेरा बादशाह हुसैन है, दीन की बना बना सबर वालों को शेर देखा है,
ऐसा दिलेर देखा है, देखा है, सबर वालों को जेर देखा है, देखा है, एक ऐसा दिलेर देखा है, करबला में यजीदी जालिम ने 6 महीने का शेर देखा है। करबला में यजीदी जालिम ने 6 महीने का शेर देखा है। एक शायर कहते हैं आज की इस पाकीज़ा मजलिस को देखकर कि तूफान में जिन्हें या अली कहना नहीं आता, साहिल पे कभी उसका सफीना नहीं आता, मैदान में कहते हैं हबीब इब्ने मज़ाहिर, शब्बीर के आशिक पे बुढ़ापा नहीं आता। मैदान में कहते हैं हबीब इब्ने मज़ाहिर, शब्बीर के आशिक पे बुढ़ापा नहीं आता। एक शेर मुख्तार भाई आपके हवाले, बैग संभालिए और मिसरा सुनिए आप। पूरा मजमा जरा बुलंद आवाज से कह दे या हुसैन, जरा जोर से बोले या हुसैन, और एक मर्तबा कह दे या हुसैन। आज के दौर में दिलबर शाही, हजरत शब्बीर बरकाती, मुफ्ती शकील अहमद अमरोहा और कौन आए हैं सुनिए, 4 मिसरा सुनिए। इश्क के सेहन में एहसास आ चुके हैं, इश्क के सेहन में एहसास आ चुके हैं, जो दूर थे मनाजिर वो पास आ चुके हैं। रौनक बता रही है इस जश्न में ऐ दिलबर, महफिल में लग रहा है अब्बास आ चुके हैं। रौनक बता रही है इस जश्न में ऐ दिलबर, महफिल में लग रहा है अब्बास आ चुके हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत।